नमस्कार। हमने कल जो ऑर्डर किया था अमेजोन का, ये देखिए कीबोर्ड, एंटी कीबोर्ड है एंड का। तो आइए खोल के इसको दिखाता हूँ कि कैसा ये कीबोर्ड है, और ये हमने आपके सामने रख दिया है। आइए इसको खोलते हैं। बहुत एक्साइटमेंट है इसके लिए। ओह, ये रहा बॉक्स के अंदर बॉक्स। ये निकला हमारा एक तो कीबोर्ड। ये है, काफ़ी लुक में तो बहुत ही अच्छा दिख रहा है और ब्लैक कलर है और बहुत ही अच्छा है। और डब्बे में क्या क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले स्कैनिंग बोर्ड मिलता है 1000 रुपीज़ का, और ये है हमारा एक मैनुअल वारंटी कार्ड है, इसको भी अलग रखते हैं। और माउस भी मैं निकाल ही लेता हूँ, तो इसके बाद मैं इसको आपको यूज करके दिखाने वाला हूँ। तो ये रहा कीबोर्ड। ये देखिए, अपन इसका लाइट के बारे में खेला दिखाता हूँ। एक बटन दबाते ये देखिए, वाह गजब का लाइट है। और देखिए इधर ग्रीन है, रेड है। उसके बाद ये देखिए कलर आप चेंज भी कर सकते हैं। ये देखिए मल्टी कलर है, और चाहते हैं आप इसको बंद करके यूज करना तो इसको बंद भी कर सकते हैं। लेकिन आपको जब भी काम करना है इसमें लाइट जला के काम करना है, क्योंकि आप इसको जब खरीदे हैं तो लाइट की वजह से ही खरीदे हैं। और जो है इसके बारे में मैं बता दूं, माउस, ये जो चूहा है ना, बड़ा काम का है गुरु। अगर ये आपको चाह रहे कि इसमें मैं लाइट बंद कर दूं या फिर इसमें लाइट चेंज कर दूं, ये नहीं होगा। ये अपने आप ही चेंज होता रहेगा। ये देखिए, कभी ग्रीन हो जाएगा, कभी ब्लू हो जाएगा, कभी रेड हो जाएगा। और इसका जो स्मूथनेस है बहुत ही अच्छा है। ये देखिए स्क्रॉलिंग बहुत अच्छा है और बहुत ही स्मूथ चलता है। अब मैं इसका एक और अच्छी बात बताना चाहूँगा कि इसमें जब भी आप F1 को क्लिक करके रखेंगे कीबोर्ड पे और पेज डाउन करेंगे तो लाइट 1% डाउन होगी, फिर एक बार क्लिक करेंगे डाउन होगी, फिर एक बार क्लिक करेंगे थोड़ा और कम होकर बंद हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं इसे बिल्कुल लाइट ऑन करके यूज करना तो फिर आप यूज दबा दें और यूज़ कीजिए। बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है। और इसमें देखिए जितने भी इनके बटन है ना, ये बटन देख रहे हैं, काफ़ी फर्स्ट फ्लोर पे है। ये आपको काम करने में हैंड का जो होल्डिंग है ना, बहुत मज़ा आने वाला है आपको। जो है सबसे अच्छी बात जो मुझे पसंद आई, जिसके वजह से मैं लिया हूँ, इसकी साउंड। जब आप इसको टाइप करेंगे तो साउंड की आवाज़ सुनाता हूँ। ये जो साउंड है ना, ये आपको कोई कीबोर्ड में नहीं मिलेगा। और ये जो लाइट जल रही है ना, इससे आपको एक पॉजिटिव एनर्जी मिलती रहती है। और फर्स्ट लुक में जो आपने अभी कीबोर्ड को देखा है तो बहुत ही मज़ेदार है। ये जो प्राइस है ना इसका, जिस दाम में हमने लिया है इसको, बहुत ही अच्छा दाम है। इस प्राइस में बहुत ही अच्छा ये क्वालिटी है। तो आप एक बार इस कीबोर्ड, एंटी कीबोर्ड को ज़रूर ट्राई करें।